हिकअप्स हो गई हैं और रुक नहीं रही हैं? एक ऐसी ट्रिक बताता हूँ जिससे आपको तुरंत हिकअप से रिलीफ मिल जाएगा। सबसे आसान तरीका, एक गहरी सांस लें और 10 सेकंड के लिए सांस को रोक के रखें और धीरे धीरे छोड़ें। इससे डायाफ्राम का मूवमेंट रिसेट होगा और आपको हिकअप से तुरंत रिलीफ मिल जाएगा। दूसरा तरीका, पानी की छोटी छोटी सिप लें और अपनी सांस को 2 से 3 बार रोक कर छोड़िए। हिकअप्स बॉडी के ब्रीदिंग रिफ्लेक्स की वजह से होती हैं। जैसे ही आप ब्रीदिंग पैटर्न चेंज करते हैं, हिकअप्स रुक जाती हैं। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग।